अहमदाबाद अहमदाबाद चांदखेड़ा जी रीते ना कार्यो थे, थे केवा उम्मीदवार होवा जो है केवी सरकार हो सु सो मुझे लगता है कि अहमदाबाद और गुजरात की जब मैं बात करता हूँ गांधीनगर की मैं स्पेशली बात करता हूँ तो बिल्कुल डेवलपमेंट हुआ है और ऐसा नहीं है कि काफ़ी छोटा बहुत डेवलपमेंट हुआ है काफ़ी बड़े स्तर में डेवलपमेंट हुआ है रिसेंटली यहाँ पे आईफा भी होस्ट किया था बॉलीवुड के सारे एक्टर्स लोग आए थे सो so, अगर मैं गुजरात और अहमदाबाद की बात करूँ तो डेवलपमेंट तो हुआ है बिल्कुल इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज रिवर फ्रंट ले लो कोई भी चीज़ ले लो लेकिन अभी भी बहुत कुछ करना है मुझे लगता है और जो भी वोट देता है जिनको भी वोट अभी जो पहली बार देंगे क्योंकि अभी मेरा जो जनरेशन है जो साहित्य में घुस रहे जो बोलते हैं हम में तो मुझे लगता है कि सबको वोट देना चाहिए मुझे लगता है क्योंकि पॉलिटिकल व्यूज में जब बात आती है तो अभी भी कुछ लोग हैं जो भाग जाते हैं जो बोलते है गंदा है जो भी लोग हैं सबको बस वोट देना चाहिए जो भी एलिजिबल है वो मुझे लगता है तो युवा छे युवा नु केवे की दरेक नागरिक नो حق છે ને વોટ દરેક આપવો જોઈએ અન્ય કેટલાક લોકો છે મોલમાં જઈશું અને જાણીશું કે લોકોના વિચાર શું છે જે મત વિસ્તારને લઈને અને લોકસભા ચૂંટણીને લઈને ખાસ દેશમાં જે રીતે વિકાસ થઈ રહ્યો છે કેવા प्रधानमंत्री હોવા જોઈએ દેશમાં વિકાસને લઈને શું કહેશો میرے અકોર્ડિંગલી प्रधानमंत्री જો કર રહે છે کافی اچھا છે બટ ડિક્ટેટરશિપ જેસા આ رہا બહુત જેવી છે जिसको કે સ્કીપ કરી دیا જા રહે જો અમારું સંવિધાન تھا જો રૂલ રેગ્યુલેશન્સ થી کافی ચીજે મેનીપ્યુલેશન किया जा रहा है સરકાર કા જો growth હે વો کافی اچھا હે क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है क्योंकि भी भी कर डिक्टेटर से है, उसमें इतने घटक दल है तो अभी जो भी है यही है और यही आगे जाएगा कोई ऑप्शन है नहीं चौक्स ऑप्शन प्रधानमंत्री नो प्रभावित लोग युति पास चौबीस नो लोकसभा इलेक्शन

आई थिंक अभी जैसे राम मंदिर की बात हुई है तो काफ़ी रिलीजन के टर्म्स एंड पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो काफ़ी बढ़ावा मिला है रिलीजन को हिंदुजम uh, का नाम ऊंचा हुआ है और उससे सारे अनेक अनेक प्रजाति के लोग सारी कास्ट में पॉजिटिव एनर्जी है एक सबके अपने अपने व्यूज है और सबके व्यूज वैलिड भी है तो एक आई थिंक ओवरऑल अच्छी ही सोचा कि राम मंदिर बना है और सब खुश भी है इससे कि मतलब एक जो लेगेसी रही है हिंदुज़म कल्चर की तो उसकी एक बहुत बड़ी ये निशानी है कि राम मंदिर बना है રામ મંદિર દરેક યુવા હિન્દુ નાગરિકો માટે અને દેશ દુનિયાની બહાર પણ જે હિન્દુઓ છે તેમના માટે ગર્વની વાત છે તમને પૂછવા માંગીશ કેવી રીતે દેશના વડાપ્રધાન કેવા હોવા જોઈએ દેશ વિકસિત થાય તે માટે શું કરવું જોઈએ કેવા નેતા હોવા જોઈએ तो ऐसा भी नहीं है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर वो सबका पॉइंट ऑफ व्यू को पूरा कर सके तो मेरा ये है कि मुझे लगता है कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है उनको थोड़ा सा महंगाई पे भी ध्यान देना चाहिए ना कि सिर्फ बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर्स इमारतों पे ध्यान नहीं देके थोड़ा लोगों पे भी ध्यान देना चाहिए और महंगाई पे भी ध्यान देना चाहिए क्योंकि सबका जो होता है जॉब्स होती हैं जो भी काम करते हैं सबका इक्वल नहीं होता है तो महंगाई पे भी उनको ध्यान देना चाहिए ताकि सब कोई ऐसे मतलब सब अपना घर चला सके तो महंगाई पे मेरा मेन यही है कि महंगाई पे फोकस उनको करना चाहिए सर मेन चीज़ अभी उन्होंने क्लियर की कि महंगाई पे मतलब ध्यान देना चाहिए यहाँ पे इन्होंने मतलब मंदिर बांधा है वो वो चीज, अच्छी अच्छी चीज़ है बट हर किसी के अपने अपने पॉइंट्स है यहाँ पे गरीबी मतलब ज़्यादा बढ़ रही है और पेट्रोल के प्राइजेस तो बहुत ज़्यादा हाई हो रहे हैं तो वो चीज़ें भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से उन्होंने कवर करनी चाहिए आई बिलीव જે વિસ્તાર છે ત્યાં મોલમાં આવેલા લોકો છે જે ખાસ ખરીદી કરવા આવ્યા હતા ને તેમના મંતો તેમને રજૂ કર્યા હતા એટલે કે વિકાસને લઈને દેશમાં પ્રગતિ થઈ રહી છે પરંતુ કેટલાક ક્ષેત્રમાં હજુ પણ વિકાસ જરૂરી છે